Good morning everyone and welcome back. We have already started the chapter transistor, which is from analog electronics and op-amp subject for semester electrical. In the previous session we have studied about what is transistor, principle of BJT, different modes of operation of transistor, current components of a transistor and how transistor acts as an amplifier. And in this session we are going to study about the transistor circuit configuration and its characteristics. So we know that transistor is a three terminal circuit. So when we want to use transistor in an practical circuit, we want four terminals, two for input and two for output. To amman kon janile na chile transistor houchi gote three terminal device, taku jetla ame practical circuit re use kariba tahale amku kon darkar na total charita terminal darkar, diita houchi input pai au diita houchi output pai. सो ए प्रॉब्लम टा को ओवरकम करिया पई आमे कोन करूचंती ना ट्रांजिस्टर रो गोटिए टर्मिनल को कॉमन करूचंती बोथ इनपुट एंड आउटपुट सर्किट पई. सो अकॉर्डिंगली देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ ट्रांजिस्टर कॉन्फिगरेशन. वन इज कॉमन बेस कॉन्फिगरेशन, सेकंड वन इज कॉमन एमिटर कॉन्फिगरेशन एंड थर्ड वन इज योर कॉमन कलेक्टर कॉन्फिगरेशन. देन what is common base configuration? In common base configuration, the base terminal, as it symbolizes common base, the base terminal is common to both input and output circuit. So it kon houchi na amar base terminal ta both input circuit and output circuit pai common rahuchi. To ame kon karchanti emitter base junction ne input dauchanti and output code collect karchanti na collector base region ru. Then कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन रे कौन होची ना जेतेले हमें इनपुट दउचंती एठे हमर इनपुट करंट किए आईई. कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन रे इनपुट करंट किए आईई एंड इनपुट वोल्टेज किए हमर एठी इनपुट वोल्टेज होचे एतिकी. इनपुट वोल्टेज किए ना वी बी ई. इनपुट वोल्टेज इज वी बी ई एंड आउटपुट करंट इज आईसी and output voltage is VCB. So amman janchondi kon na transistor re IE is equal to IC plus IB. To jete bele ame forward bias touchondi emitter base junction ku kon houchi na emitter region kon karuchi emit karuchi base region ku electron and sethi only 2 to 5% amar recombination he ki रेस्ट मीन्स 98 to 95% आमर कलेक्टर रिजन रे इलेक्ट्रॉन पहुँची कि कलेक्टर करेन्ट कन्स्टिट्यूट करुची. जदि मु 98 to 95% इलेक्ट्रॉन को जदि मु अल्फा नेबी तले आमे कोन कहि परिबा ना आईसी इक्वल टू अल्फा आईई. सिमिलरली आईबी कोन ना एठे आमर ओनली 2 to 5% रिकॉम्बिनेशन है कि बेस करेन्ट कन्स्टिट्यूट करुची. तो आईबी कोन हबो ना 1 - अल्फा आईई. अगेन जदि आमे एई एमिटर बेस जंक्शन को ओपन सर्किटेड कर दबा ताहले कोन हबो ना ड्यू टू रिवर्स बायसिंग एठी माइनॉरिटी चार्ज कैरियर जगु कलेक्टर रीजन रे रिवर्स सैचुरेशन करंट फ्लो हबो. रिवर्स सैचुरेशन करंट कोन ना आईसीओ. कारण आमे जान चंती रिवर्स बायस टा माइनॉरिटी चार्ज कैरियर को कोन करे ना फॉरवर्ड बायस भली एक्ट करे. तो आमे कौन कही परिबा ना टोटल कलेक्टर करंट इज अल्फा आईई प्लस आईसीओ. देन आईसीओ इज ड्यू टू माइनॉरिटी चार्ज कैरियर सो इट इज इन द रेंज ऑफ माइक्रो एम्पियर. सो यू कैन नेग्लेक्ट आईसीओ. सो आईसी इज इक्वल टू अल्फा आईई. अगेन अल्फा इज इक्वल टू आईसी बाय IE. Here IC is the output current and IE is the input current. So we can call alpha as current amplification factor, or current gain in case of common base configuration. Alpha ko kon kahanti na current gain. Karan gain mane kon janchanti na output by input. The current gain mane kon output current by input current. So alpha is your current amplification factor in case of your common base configuration.
तो अल्फा रो वैल्यू केते एठी ना 90 रो 80% ना माने कोन कहिले 98 रो 95% हमरो तो हमें अल्फा रो वैल्यू केते कहि परबा ना इट वैरीज फ्रॉम 95 टू 9.98 हमर अल्फा रो वैल्यू केते 0.95 रो 0.98 भितरे वैरी करे सेत पय हमें कोन कहि परबा ना करंट गेन इन केस ऑफ योर कॉमन बेस कॉन्फिगरेशन इज लेस देन 1 कोन कहि परबा ना अल्फा इज लेस देन 1 तो सेथि पय हमर कोन होची ना कॉमन बेस कॉन्फिगरेशन अपेक्षा हमें अलगा कॉन्फिगरेशन को करंट एम्प्लीफिकेशन पय बेसी यूज करू कारण एठी हमर करंट एम्प्लीफिकेशन फैक्टर बहुत कम नेक्स्ट थिंग एठी हमर इनपुट रेजिस्टेंस केते इनपुट रेजिस्टेंस आमे कोन जानचंती ना इनपुट रेजिस्टेंस होबो इनपुट वोल्टेज बाय इनपुट करंट तो इनपुट करंट आई आमे कोन जानचंती ना इनपुट वोल्टेज बाय इनपुट करंट तो इनपुट वोल्टेज हमर एठी किए ना वी बी ई एंड इनपुट करंट केते हमर ना आई ई सो आर इनपुट इक्वल टू वी बी ई बाय IE keeping your output voltage is your VCB constant काहें के इठे हमें VCB को constant करु चाहती सेटा तारो characteristics पढ़ीला बड़े हमने discussion करीबा next thing output resistance रो value केते हबो ना output voltage by output current output voltage is VCB and output current is IC. So output resistance here is VCB by IC or we can say it as change in VCB by change in IC keeping IE or input current constant. Next कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन आमर डायोड कौन ना गोटे सिंगल पोर्ट डिवाइस तो तारो ओनली गोटे वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स बट ट्रांजिस्टर इज अ टू पोर्ट डिवाइस सो इट हैज टू कैरेक्टरिस्टिक्स वन इज इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स सेकेंड वन इज योर आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स मीन्स इट इज द कर्व बिटवीन इनपुट करेंट वर्सेस आउटपुट इनपुट करंट वर्सेस योर इनपुट वोल्टेज कीपिंग योर आउटपुट वोल्टेज कॉन्स्टेंट एंड आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स मीन्स इट इज द कर्व बिटवीन आउटपुट करंट एंड आउटपुट वोल्टेज कीपिंग योर इनपुट करंट कॉन्स्टेंट सो इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन तो ये कौन हो ना इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स कॉमन बेस आम क्या क्या ड्र कर ना इनपुट करंट आई एंड योर इनपुट वोल्टेज वी बी ई भितर आम कौन करा कर्व ड्र करें कौन कहते ना इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स तो ये आम कहीं वोल्टेज भी सी बी को कन्स्टांट कर आउटपुट वोल्टेज को आउ यार कैरेक्टरिस्टिक्स कहीं आम मैंने देखा आम मैंने जानते कौन ना ट्रांजिस्टर मान कौन हो ना ये गोटे डायोड भाई रिजेम्बल्स कर एनपीएन ट्रांजिस्टर अच्छी तो ये आम इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स देखुं मानते इनपुट करेंट आउ इनपुट वोल्टेज भितर तो मैंने कौन ना ये गोटे डायोड को फॉरवर्ड बायस दौरान जमी डायोड नॉर्मल जमी कैरेक्टरिस्टिक्स आसे तो यार भी सेम टाइप आसो कैरेक्टरिस्टिक्स जिते बड़े मैंने वी बी ई मोर वी बी ई ग्रेटर दैन योर पोटेंशियल बैरियर होते आम कौन हम ना करंट विथ रेस्पेक्ट टू वोल्टेज शार्पली इनक्रीज कर आउ नी वोल्टेज पर्यटन आमर जमी आम जब सिलिकॉन मेटल यूज करवा 0.7 पाखापाखी आम करंट कौन अलमोस्ट जीरो विथ रेस्पेक्ट टू वी बी बट तापर कौन हो बैरियर पोटेंशियल टू अधिक से शार्पली इनक्रीज कर देन नेक्स्ट थिंग आम कहीं आउटपुट वोल्टेज को जब आम कैरेक्टरिस्टिक्स ड्र कर आउटपुट वोल्टेज को कांस्टेंट रखुं तो से कौन कह जाए ना बेस विड्थ मॉड्यूलेशन तो आम गोटे एनपीएन ट्रांजिस्टर नहीं कि देखा कि कहीं आम आउटपुट वोल्टेज को कांस्टेंट रखुं एनपीएन ट्रांजिस्टर रे लेट ए जो बेस अच्छी
तार विड्थ होची केते ना डब्ल्यू बी, बेस रो विड्थ केते डब्ल्यू बी। अगेन आम कौन जानते ना भिसीबी, भिसीबी माने कौन ना ये होची रिवर्स बायसिंग आम जो अप्लाई करुछंती। तो जदि आम भिसीबी बढ़ेबा आमर कौन अच्छी ना ए जो डिप्लेशन लेयर अच्छी कलेक्टर बेस रिजन जो डिप्लेशन लेयर अच्छी डिप्लेशन लेयर इनक्रीज कर जेतिक आम रिवर्स बायसिंग दे दे जिबा डिप्लेशन लेयर से वाइड है जी देन बेस रिजन टा कौन होची ना लाइटली डोप्ड अच्छी, लाइटली डोप्ड अच्छी माने सेडी कंडक्टिविटी कम से डिप्लेशन लेयर टा कौन हम ना बेस रिजन रे अधिका रहिबो से आमर कौन हम ना जो विड्थ थिला बेस रिजन रो से विड्थ डिक्रीज करिबो। आमे जदि भिसीबी इनक्रीज करचोंदि बेस रिजन जो विड्थ थिला तार विड्थ कमिबो माने हम जो डिप्लेशन लेयर रो विड्थ लेट डब्ल्यू डी नउचि ताकू आमर भिसीबी इनक्रीज कले डब्ल्यू डी इनक्रीज करचि, डब्ल्यू डी इनक्रीज कले आमर कोन होउचि ना ए जो फांका जगह जोठी रहिला सेठी जोठी आमर कोन होतला ना रिकम्बिनेशन है कि बेस करंट आमर प्रोड्यूस होतला से रीजन रो विड्थ लेट तार नाम दउचि कोन ना डब्ल्यू इफेक्टिव से रीजन रो विड्थ डिक्रीज करिवो। तो आम माने कोन जानले जदि आमे आउटपुट वोल्टेज इनक्रीज करचंती डब्ल्यू इफेक्टिव माने जोठी मोर रिकम्बिनेशन होतला बेस रीजन रे से रीजन रो विड्थ कमुचि। तो देखो पी टाइप मटेरियल टा जो अच्छी बेसटा ऑलरेडी लाइटली डोप्ड थिला अगेन जदि तार विड्थ कमी गला तो सेठी इलेक्ट्रॉन रो वैल्यू आहुरी डिक्रीज करिवो सेते पई कोन हबो ना आमर जो इलेक्ट्रॉन रो ग्रेडियंट कोन थिला ना एमिटर आउ बेस भितरे बढ़िबो तो मान तांको भितरे डिफरेंस अधिका हबो एमिटर रे अधिका इलेक्ट्रॉन अछंती एपटे कम इलेक्ट्रॉन अछंती। आमे सब जानचंती कि सब बळे हायर पोटेंशियल लोअर पोटेंशियल को फ्लो हुए तो अधिका अधिका कोन करिवो ना इलेक्ट्रॉन एमिट करिवो एमिटर। तो सेति पई जदि आमर भिसीबी बढ़ौचंती तले आमर कोन होउची ना एमिटर करंट भी इनक्रीज करुचे से आम इनपुट क्यारेक्टरीस्टिक्स ड्र करुचंती। फॉर एग्जांपल मु गोटे क्यारेक्टरीस्टिक्स ड्र करुचे ठीक अच्छे तो मु कौन करी ना भिसीबी को माने आउटपुट वोल्टेज को कांस्टेंट रखी आउ जो आम इनपुट वोल्टेज अच्छी भिबीई को चेंज करी आउ से भिबीई चेंज हेले मोर आईई रो वैल्यू केते हो नोट करी जीबा अगेन तुमर इबी एंड आईई भितर तुम मैंने कौन करी ना क्यारेक्टरीस्टिक्स ड्र कर ठीक अच्छे भिसीबी को कांस्टेंट रखिकी देन एठी आम कौन कर डिफरेंट डिफरेंट भिसीबी कौन कर डिफरेंट डिफरेंट क्यारेक्टरीस्टिक्स गुड़ाक ड्र कर। तो आम कौन जानले ना भिसीबी इनक्रीज कले मोर आईई इनक्रीज करते मुझ इनपुट क्यारेक्टरीस्टिक्स ड्र करुच्ची भिसीबी को कौन कांस्टेंट रखुच्ची एठी आम डिफरेंट डिफरेंट भिसीबी एग्जांपल दिखाई जैसे आम भिसीबी बढ़े बढ़े जावा जमी एटी वन भोल्ट थी जैसे आईई अच्छी जो फाइव भोल्ट दबा आहुरी आईई रैल्यू इनक्रीज करीब। तो नेक्स्ट हूँ कौन ना आउटपुट क्यारेक्टरीस्टिक्स ये बैक है गला कौन नेक्स्ट हूँ आउटपुट क्यारेक्टरीस्टिक्स। आउटपुट क्यारेक्टरीस्टिक्स मीन्स द कर्व बिटवीन आउटपुट करंट आईसी एंड आउटपुट वोल्टेज मीन्स कलेक्टर बेस वोल्टेज भिसीबी एट कांस्टेंट एमिटर करंट इन नोन एज योर आउटपुट क्यारेक्टरीस्टिक्स ऑफ कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन। तो ये आम कहीं इनपुट करंट को कौन करचंती ना कांस्टेंट करुचंती जेते बेले माने आउटपुट क्यारेक्टरीस्टिक्स ड्र कर आम जानते कौन ना आईसी इज इक्वल टू आईसी आईसी इज इक्वल टू अल्फा आईई। तो आईई जदि चेंज होते आमर आईसी भी चेंज हो तो जदि आम क्यारेक्टरीस्टिक्स ड्र करवा कौन ना आउटपुट वोल्टेज आउटपुट करंट भितर तले आमको इनपुट करंट को कौन कराया पड़ो ना कांस्टेंट रखा पड़ो तापर ये आम डिफरेंट डिफरेंट इनपुट करंट पाई चेंज करके तुम क्यारेक्टरीस्टिक्स केते आसिबो से गुडाक रिप्रेजेंट कराई देन ये आम नोटिस कर कि आट स्टार्टिंग कंडीशन रे ओनली आम जदि भिसीबी चेंज करचो तले आमर आईसी चेंज होउची तापर कौन हो माने पाखापाखि वन वोल्ट पर कौन हो ना आईसी इंडिपेंडेंट ऑफ भिसीबी हो जाउची आउ ये ओनली कहा पर डिपेंड करची ना आईई अनुसार डिफरेंट डिफरेंट आईई अनुसार तुम आईसी रो वैल्यू चेंज होउची।
तो यही जो रीजन जोठी कि आमर जो रीजन तल को आमर कौन हो ना कलेक्टर वैल्यू कलेक्टर करेन्टर वैल्यू भिसीबी अनुसार चेंज हो रीजन जेनराली आम ट्रांजिस्टर को ऑपरेट करा जाए से रीजन को कौन कहा जाए ना कट ऑफ रीजन। अगेन आमर जदि आईई वैल्यू आईई वैल्यू जीरो आई सी वैल्यू केते हे जीवो ना इज इक्वल टू आई सी बी ओ हे जीवो ठीक अच्छे। आई सी बी ओ मीन्स रिवर्स सैचुरेशन करेंट इन केस ऑफ योर कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन। ए रीजन में कौन अच्छे ना आमर आईई वैल्यू जीरो जो कलेक्टर करेन्ट फ्लो ओनली ड्यू टू माइनॉरिटी चार्ज कैरियर दिस रीजन इज कॉल्ड एज योर कट ऑफ रीजन। व्हेन द आई सी इज इंडिपेंडेंट ऑफ द वी सी बी एंड ओनली डिपेंड्स ऑन आईई एंड इट रिमेन्स कॉन्स्टेंट दिस रीजन इज कॉल्ड एज योर एक्टिव रीजन। देन नेक्स्ट थिंग योर कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन। कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन कौन हो ना एमिटर टर्मिनालटा बोथ इनपुट सर्किट एंड आउटपुट सर्किट पाई कॉमन रहुची तो ये इनपुट आम सिग्नल कौटे अप्लाई कर बेस आउ एमिटर रीजन रे आउ आउटपुट कोड कलेक्ट कर ना कलेक्टर आउ एमिटर टर्मिनाल मझे आउटपुट को कलेक्ट कर आउ एमिटर टर्मिनालटा कौन हो ना ग्राउंडेड रहुची तो ये इनपुट करेन्ट किए किए इनपुट करेन्ट हो किए ना आई बी। सिमिलरली इनपुट वोल्टेज ये के इनपुट वोल्टेज के ना भि बी हूँ इनपुट वोल्टेज आउ आउटपुट करेन्ट के आउटपुट करेन्ट इज इक्वल टू आई सी एंड आउटपुट वोल्टेज इज इक्वल टू भि सी ई ठीक अच्छे। तापर आमको कौन देखियार अच्छे ना ए केस रे कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन केस रे करंट एम्प्लीफिकेशन फैक्टर और करंट गेन केते तो सेथिपाई आमको इनपुट करंट आउ आउटपुट करंट भितर रिलेशनशिप काढ़िवार अच्छे तो आम मैंने कौन जानते ना आईई इज इक्वल टू आईसी प्लस आईबी एंड आईसी इज इक्वल टू अल्फा आईई प्लस आई सी बी ओ तो ये आम कौन करवा ना ये जो इक्वेशन वन वैल्यू इक्वेशन टू रे पुट करवा जब आम इक्वेशन टू रे पुट करवा कौन हो ना अल्फा इंटू आई सी प्लस आई बी प्लस आई सी बी ओ तो यहाँ कौन हो ना आई सी इज इक्वल टू अल्फा आई सी प्लस अल्फा आई बी प्लस आई सी बी ओ। अगेन आईसी को वन साइड को नहीं आस तो कौन हो ना आईसी इज आईसी इंटु वन माइनस अल्फा इक्वल टू अल्फा आई बी प्लस आई सी बी ओ तो जब हमें डिवाइड करवा वन बाय वन माइनस अल्फा तो कौन हो ना आईसी इज इक्वल टू अल्फा बाय वन माइनस अल्फा आई बी प्लस वन बाय वन माइनस अल्फा आई सी बी ओ ठीक अच्छे। तो अल्फा अल्फा बाय वन माइनस अल्फा को केते कहा जाए ना बीटा तो जब आम जो इक्वेशन थ्री को रिप्लेस करवा बीटा सहित केते पाइबा ना आईसी इज इक्वल टू बीटा आई बी प्लस बीटा प्लस वन आई सी बी ओ बिकज वन बाय वन माइनस अल्फा वन बाय वन माइनस अल्फा इज इक्वल टू बीटा प्लस वन सो आम ये कौन जानले ना आईसी इज इक्वल टू बीटा प्लस बीटा इंटू आई बी प्लस बीटा प्लस वन आई सी बी ओ देन बीटा प्लस वन आई सी बी ओ कौन हो ना रिवर्स सैचुरेशन करेन्ट इन केस ऑफ योर कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन ताको जदि मु इक्वल टू का सहित लिखि पारि ना बीटा प्लस वन इज इक्वल टू आई सी ई ओ बीटा प्लस वन इंटु आई सी बी ओ इज इक्वल टू आई सी ई ओ मीन्स इट इज द रिवर्स सैचुरेशन करेन्ट इन केस ऑफ योर कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन। देन वी नो दैट
ICEO is much much less than beta IB. So we can neglect this ICEO in comparison to beta IB. So we can say that IC is equal to beta IB. Then beta is equal to IC by IB. तो आईसी होची एठी आउटपुट करंट आ बीटा होची इनपुट करंट आईबी होची इनपुट करंट तो आमे कोन कहिबा ना बीटा होची एठी करंट गेन इन केस ऑफ योर कॉमन एमिटर कॉन्फिगरेशन और करंट एम्प्लीफिकेशन फैक्टर इन केस ऑफ योर कॉमन एमिटर कॉन्फिगरेशन देन बीटा रो वैल्यू 50 रु 400 भितरे भ्यारी करे एंड बीटा वैल्यू आम के जान ला बीटा इक्वल टू अल्फा बाय 1 माइनस अल्फा देन लेट आम कौन नौ अल्फार वैल्यू लेट तुम मान ना 0.98 अल्फार वैल्यू हूँ 0.98 तले आम कौन जानते बीटा इक्वल टू अल्फा बाय 1 माइनस अल्फा तो ये बीटार वैल्यू के 0.98 बाय 1 माइनस 0.98 तो यार वैल्यू के 0.98 बाय 0.02 व्हिच इज इक्वल टू 49 इफ आई विल टेक अल्फा एज 0.95 देन बीटा वैल्यू इज इक्वल टू 0.95 बाय 1 माइनस 0.95 which is equal to 0.95 by 0.05 equal to 19. तो इठे हमें कौन नोटिस कर चंदी ना देखो फर्स्ट अल्फा थिला 0.98 सेकंड अल्फा नहीं जो मु 0.95 जस्ट स्मॉल वेरिएशन है जी बट बीटा वैल्यू रे बहुत ड्रास्टिक चेंज है जी तो हम मैंने कौन कही परिवा ना बीटा इज वेरी सेंसिटिव टू चेंज ऑफ अल्फा देन आम मैंने कौन जानते ना अल्फा अल्फा हूँ करंट एम्प्लीफिकेशन फैक्टर इन केस ऑफ योर कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन एंड बीटा इज करंट एम्प्लीफिकेशन फैक्टर इन केस ऑफ योर कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन तो अल्फार वैल्यू 0.95 रु 0.98 भितर रही या तुम मैंने कहीपर कि लेस दैन वन अल्फार वैल्यू लेस दैन वन तम मैंने कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन रा करंट गेन कम देन सेकेंड थिंग बीटा रा वैल्यू लेट बीटा रा वैल्यू मु नौची 100 आउ इनपुट करंट आईबी रा वैल्यू लेट 0.5 माइक्रो एम्पियर देन आईसी रा वैल्यू केते हबो ना 0.5 माइक्रो एम्पियर इनटू 100 तो एथरो आमे कोन जानि पारुचंती ना आमे जेते की आईबी वैल्यू दो चंदी माने इनपुट करंट दो चंदी तारठु अधिका कौन कर चंदी ना आउटपुट करंट पाउ चंदी तो हमें तो कौन कहिबा ना एठी करंट एम्प्लीफाई होची आउ कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन रा एम्प्लीफिकेशन फैक्टर और करंट गेन हाई सेति पई जनरली हमें कौन यूज करंदी कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन ही बेसी यूज हुए देन नेक्स्ट थिंग यार इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन रो इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स कहाँ कहाँ भीतर ड्रॉ हुए ना इनपुट करंट मीन्स आईबी वर्सेस इनपुट वोल्टेज वीबीई कीपिंग योर आउटपुट वोल्टेज मीन्स वीसीई कांस्टेंट तो आम जति कि एटी आम कोन जान चंती ना गोटे ट्रांजिस्टर कौन होची ना दीटा डायोड बैक टू बैक कनेक्ट हबा सहित समान जदी गोटे एठी एनपीएन ट्रांजिस्टर नबा ताहाले कौन हबो ना दीटा डायोड बैक टू बैक कनेक्शन हबा सहित समान तो जदी आमे एठी वीबीई माने कौन आमे एठी जो फॉरवर्ड बायस तो उचंदी इन कौन एमिटर आ बेस जंक्शन को तो माने गोटे डायोड को फॉरवर्ड बायस सहित दबा सहित समान तो एठी जो इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स पाउ चंदी से कहा सहित समान ना डायोड रो वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स सहित समान देन एठी कोन होचाम जानले ना 0 जदे आमे सिलिकॉन मेटल लेट आमे यूज करचंदी 0.7 पर्यंत मींस नी वोल्टेज पर्यंत जत्ते आमे वीबीई इंक्रीज करले भी आमर करंट इंक्रीज करूनी बट जत्ते बळे आमर वीबीई
ग्रेटर देन बैरियर पोटेंशियल हो जाऊँगी आमर करेन्ट कौन हो एक्सपोनेंशियली इनक्रीज करुच्ची। देन सेकेंड थिंग आम ये कहीं आउटपुट वोल्टेज को कन्स्टांट रखुं आमर आउटपुट वोल्टेज केमी इनपुट क्यारेक्टरीस्टिक्स डिपेंड करुच्ची। आम कौन जानते ना भिसीई इज इक्वाल टू भिबीई प्लस भिसीबी। जदि आम मैंने भिसी जदि आम या कन्स्टांट रखा भिबीई को कन्स्टांट रखा आउ भिसीई को इनक्रीज करवा ओभीअसली कौन हम ना भिसीबी इनक्रीज कर। भिसीबी मीन्स रिभर्स बायस अप्लाई आम जो अप्लाई कर भिसीबी जदि भिसीबी इनक्रीज कर ओभीअसली आम जो डब्ल्यू इफेक्टिव रिजन थिला से भी कम। डब्ल्यू इफेक्टिव रिजन जदि कमे कौन हम ना ओभीअसली आई बी करेन्ट भी कम कारण डब्ल्यू इफेक्टिव रिजन कमीगला मान इफेक्टिव रिजन जोटि कि आमर रिकम्बिनेसन हो कि बेस करेन्ट प्रड्यूस होता सेटा कम माने ओभीअसली आई बी भी कम। तो आमर कौन है ना भिसीई इनक्रीज जिते देखुच भिसीई आम इनक्रीज करेन्ट डिक्रीज करें गोटे क्यारेक्टरीस्टिक्स ड्र करते कौन कर ना भिसीई को कन्स्टांट रखुं आउ भिसीबी को इनक्रीज कर आई बी को नोटिस करते आसर गोटे कर्व ड्र कर। तो ये आम एग्जांपल देखते कि केमी भिसीई इनक्रीज कले आमर आई बी वैल्यू डिक्रीज हो। देन इनपुट रेजिस्टेंस इन केस ऑफ योर कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन कौन हम ना इनपुट वोल्टेज बाय इनपुट करंट या आम कौन कही पारिबा ना चेंज इन इनपुट वोल्टेज एटी केते भिबीई बाय चेंज इन इनपुट करंट आई बी कीपिंग भिसीई कॉन्स्टेंट। कहीं आम भिसीई को कॉन्स्टेंट रखुं जानपारे कारण भिसीई चेंज है आम आई बी चेंज हो। देन नेक्स्ट आमर कौन होची ना आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन। कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन ना आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स कहाँ कहाँ भीतर ड्र हुए ना आउटपुट करंट आईसी आउ आउटपुट वोल्टेज भिसीई भितर आम कौन करती ना कम आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स ड्र करती कीपिंग योर इनपुट करंट कॉन्स्टेंट। तो कहीं आम इनपुट करंट को कॉन्स्टेंट रखुं तो ये आम नोटिस करिपरिबा कि जिते आम भिसीई इनक्रीज करी जस्ट स्टार्टिंग कंडीशन रे ही आईसी चेंज हो सॉरी आईसी चेंज हो बट अलग सब कंडीशन रे कौन हो ना आईसी इज ऑलमोस्ट इंडिपेंडेंट ऑफ योर भिसीई। देन आमर आईसी आम जानते आईसी इक्वल टू बीटा आईबी। तो आम जब बीटा आई कौन आई बी को चेंज करवा ओभीअसली आईसी वैल्यू भी चेंज हम से आम गोटे क्यारेक्टरीस्टिक्स ड्र कर क्यारेक्टरीस्टिक्स कौन कर ना आई बी को सब कन्स्टांट रखुं आउ भिसी को चेंज करते अनुसार आईसी वैल्यू के हम नोट कर आउ क्यारेक्टरीस्टिक्स को ड्र कर। देन एठी कौन हो ना नोटिस कर आउटपुट वोल्टेज चेंज कर जो आउटपुट करंट अच्छी खास इनक्रीज करूनी तो आम कौन कर आउटपुट रेजिस्टेंस कारण आउटपुट रेजिस्टेंस इज आउटपुट वोल्टेज बाय आउटपुट करंट। आम जिते आउटपुट वोल्टेज बढ़ेले भी आमर आउटपुट करंट ऑलमोस्ट कांस्टेंट रोचे तो आम कौन कही पारिबा ना एठी आउटपुट रेजिस्टेंस इज हाई। सिमिलर इन केस ऑफ योर कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन तो आउटपुट रेजिस्टेंस इन केस ऑफ कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन इज इक्वल टू चेंज इन आउटपुट वोल्टेज मीन्स चेंज इन भिसीई बाय चेंज इन इनपुट करंट आउटपुट करंट मीन्स आईसी चेंज इन आईसी कीपिंग इनपुट करंट मीन्स आई बी कॉन्स्टेंट कीपिंग आई बी कॉन्स्टेंट। देन नेक्स्ट थिंग लास्ट सेक्शन इज आवर कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन। कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन कौन हुए ना कलेक्टर टर्मिनालटा इज कॉमन टू बोथ इनपुट सर्किट एंड आउटपुट सर्किट। एठी आम सिग्नल कहा भीतर दौंती ना बेस आउ कलेक्टर रीजन रे एंड आउटपुट कोड कलेक्ट कर ना एमिटर आउ कलेक्टर रीजन आउ कलेक्टर टर्मिनालटा कौन हो ग्राउंडेड हो। देन
आमर ये कौन है इनपुट करेन्ट के कमन कलेक्टर कन्फिगुरेसन रमन करेन्ट कमन कलेक्टर कन्फिगुरेसन इनपुट करेन्ट के ना आई बी आउ इनपुट वोल्टेज के इनपुट वोल्टेज के ना भि बी सी भि बी सी हूँ आमर इनपुट वोल्टेज सिमिलरली आउटपुट करेंट केते ना आउटपुट करेंट इज आई ई एंड आउटपुट वोल्टेज इज इक्वल टू भि सी देन आमर नेक्स्ट थिंग कौन है ना आमको करेंट एम्प्लीफिकेशन फैक्टर इन केस ऑफ योर कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन केते से जिनस देखिवार अछि तो एम्प्लीफिकेशन फैक्टर मीन्स आउटपुट करेंट बाय इनपुट करेंट तो आमको ये आई बी आउ आई सी भितर रिलेशन को काढ़ आम मैंने कौन जानते ना आई सी इज इक्वल टू आल्फा आई प्लस आई सी बी ओ देन आई इज इक्वल टू आई सी प्लस आई बी आमको कौन करार अच्छे ना यही आई बी आउ आई बी ई भितर रिलेशनशिप काढ़ तो ये कौन करवा ना इक्वेशन वन वैल्यू आणिक आई सी जगार पुट करवा तो इक्वेशन वन कौन थी ना आई सी इज इक्वल टू आल्फा आई ई प्लस आई सी बी ओ नेक्स्ट इक्वेशन मोर कौन थी ना आई ई इक्वल टू आई सी प्लस आई बी मत कौन करार अच्छे ना ए आई ई आउ आई बी भितर रिलेशनशिप काढ़िवार अच्छे तो ये आम मैंने केमी कौन कले ना आम कौन कर पारिबा ना आई सी आउ आई बी भितर रिलेशनशिप को काढ़ी पारिबा तो ये मुझे कौन पुट कर पारि ये आपारि ना आई सी वैल्यू ये आई सी वैल्यू पुट कर पारि तो कौन हो आई इज इक्वल टू आल्फा आई प्लस आई सी बी ओ प्लस आई बी तो एपट साइड को जो आल्फा नहीं आसबि के आई माइनस आल्फा आई इक्वल टू आई बी प्लस आई सी बी ओ सो आई इंटू वन माइनस आल्फा इज इक्वल टू आई बी प्लस आई सी बी ओ देन आई इज इक्वल टू वन बाय वन माइनस आल्फा इंटू आई बी प्लस वन बाय वन माइनस आल्फा आई सी बी ओ देन वन बाय वन माइनस आल्फा वन बाय वन माइनस आल्फा इज गामा व्हिच इज द करेन्ट एम्प्लीफिकेशन फैक्टर इन केस ऑफ योर कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन तो जो भी वन बाय वन माइनस आल्फा अच्छे आम से कौन पुट करवा ना गामा पुट करवा तो कौन पाइबा ना आई इज इक्वल टू गामा आई बी प्लस गामा आई सी बी ओ सो गामा आम कौन जानते ना आई सी बी ओ हूँ आमर रिवर्स सैचुरेशन करेन्ट इन केस ऑफ योर कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन तो ताको आम नेग्लेक्ट कर पारिबा आई बी अनुसार तो आई रो वैल्यू केते हबो आई इज इक्वल टू गामा आई बी सो गामा इज इक्वल टू आई बाय आई बी तो आई हूँ आमर आउटपुट करेन्ट आई बी हूँ आमर इनपुट करेन्ट सो गामा इज द करेन्ट एम्प्लीफिकेशन फैक्टर इन केस ऑफ आवर कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन सेकेंड नेक्स्ट थिंग हूँ आमर इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स कहाँ कहाँ भीतर ड्रॉ करा जाए ना इनपुट करेन्ट आई बी एंड इनपुट वोल्टेज भि सी बी भितर कीपिंग आउटपुट वोल्टेज भि सी कन्स्टांट ऑलरेडी मुझे कही सारी केमी एगुड़ाक भैल्यू गुड़ाक इच अदर उपर डिपेंडेंट तो ताको आउ एते कहिया दरकार नहीं तो ये हूँ आमर कौन ना इनपुट
characteristics of common collector configuration. Then next thing, output characteristics of common collector configuration. Output characteristics is between output current IE and output voltage VCE for different value of IE. तो ये कौन होची ना आमे IE IE and VCE भीतरे characteristics draw करू चंदी. आमे कौन जान चंदी ना IE is almost equal to IC. तो आमे ये कौन करी परिवर्तन already आम माने common emitter configuration और characteristics draw कर सकते हैं IC versus VCE भीतरे. तो यार जो output characteristics हब कहाँ से तो सम्मान हब ना कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन रो आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स है तो सम्मान हब. देन नेक्स्ट द कंपैरिजन बिटवीन द डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन ऑफ ट्रांजिस्टर. तो ये कौन होची ना को मोड अच्छी देन तंगर कैरेक्टरिस्टिक्स लाइक इनपुट रेजिस्टेंस कहाँ को केस रे कहते आउटपुट रेजिस्टेंस कहते वोल्टेज गेन कहते एप्लीकेशन कौन एंड करंट गेन कौन. तो आम जानले कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन रो इनपुट रेजिस्टेंस लो जनरली 100 ओम आसपास रहे. देन कॉमन एमिटर कौन हो ची? ना तार इनपुट रेजिस्टेंस 750 अलमोस्ट पाखापाखी से आसे. देन कॉमन कलेक्टर रो इनपुट रेजिस्टेंस भेरी हाई 750 किलो ओम पाखापाखी. देन आउटपुट रेजिस्टेंस कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन रो आउटपुट रेजिस्टेंस भेरी हाई. देन कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन रो आउटपुट रेजिस्टेंस 45 किलो ओम पाखा पाखी थाए. देन नेक्स्ट होची कौन ना कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन रो आउटपुट रेजिस्टेंस जनरली 50 ओम पाखा पाखी थाए. देन वोल्टेज गेन तमरो सबुटु कम थाए कौन ना कॉमन कलेक्टर केस रे आ मैक्सिमम कोठी थाए ना कॉमन एमिटर केस रे आउ 150 पाखापाखी कोठी थाए ना कॉमन बेस कंडीशन रे. कॉमन बेस टा कोठी जनरली यूज हुए ना फॉर हाई फ्रीक्वेंसी एप्लीकेशंस आउ कॉमन एमिटर ऑडियो फ्रीक्वेंसी एप्लीकेशंस पाए यूज हुए. आउ कॉमन कलेक्टर केस रे कोन थाए ना यार इनपुट रेजिस्टेंस बहुत हाई थाए आउ आउटपुट रेजिस्टेंस बहुत कम थाए से तार गेन बहुत कम थाए लेस देन 1 से आम को एम्प्लीफिकेशन पाई यूज करंती कोठी ना इंपेडेंस मैचिंग पाई. देन आम मन जानले कौन ना करंट एम्प्लीफिकेशन फैक्टर इन केस ऑफ योर कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन केते अल्फा अल्फा रो वैल्यू लेस देन 1 देन बीटा रो वैल्यू आमे कौन जानले ना करंट एम्प्लीफिकेशन फैक्टर इन केस ऑफ कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन जहार वैल्यू 50 रो 400 या 500 भीतर रहे. आउ कॉमन कलेक्टर रो करंट एम्प्लीफिकेशन फैक्टर केते गामा. तो नेक्स्ट थिंग होची आमे कौन ना रिलेशनशिप बिटवीन अल्फा बीटा एंड गामा. आमे जानले अल्फा अल्फा रो वैल्यू केते होची ना आईसी अल्फा कौन ना करंट एम्प्लीफिकेशन फैक्टर इन केस ऑफ योर कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन. तो आउटपुट करंट बाय इनपुट करंट तो कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन इनपुट करंट किए ना आईई. सिमिलरली बीटा इज द करंट एम्प्लीफिकेशन फैक्टर इन केस ऑफ योर कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन. तो आउटपुट करंट कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन ने आईसी आउ इनपुट करंट होची आईबी. सिमिलरली गामा गामा होची आईई बाय आईबी व्हिच इज द आउटपुट करंट इन केस ऑफ योर कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन एंड दिस इज द इनपुट करंट इन केस ऑफ योर कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन. सो आमे कोन जानले गामा होची आईई बाय आईबी जोडा की कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन आउटपुट करंट बाय इनपुट करंट. तो तांको भितरे आमो बिको रिलेशन काढिबार अछि. तो अल्फा आमे जानले कोन आईसी बाय आईई. तो आईसी बदल रे आमे कौन लिखि परिबा ना आईई प्लस आईबी लिखि परिबा. ओके तो जदि मते अल्फा आउ बीटा भितरे रिलेशन काढिबार अछि बीटा रो वैल्यू केते ना आईसी बाय आईबी या जदि मु गामा भितरे रिलेशन काढिबार अछि गामा रो कौन वैल्यू ना आईई बाय आईबी. तो एठी मु कौन करबी ना गामा सहित अल्फा रे रिलेशन काढिबी. तो मते एठी सब उठी कौन करया पड़िबो ना आईबी को डिवाइड करबी. तो मु एठी बोथ न्यूमरेटर आ डिनोमिनेटर रे कौन करबी ना आईबी को डिवाइड करबी. तो आईई बाय आईबी प्लस
आई बी आम कौन जानले ना गामा प्लस आई बी के वन आई बी हूँ गामा तो आम कौन जानले ना अल्फा इज इक्वल टू गामा प्लस वन बै गामा देन एगेन जदि मु अल्फा आउ बीटा भितर रिलेशनशिप काढ़िया को चाहिबी तो मु कौन करी ये देख अल्फा रे आई टर्मटा अच्छे किंतु बीटा रे आई बी टर्म अच्छे तो मुझे आई टर्मटा को कौन करी ना रिप्लेस करी इन टर्म्स ऑफ कलेक्टर करंट एंड बेस करंट तो अल्फा इज इक्वल टू आईसी बाय आई तो आई को मत हटेबार अच्छे तो कौन करी आई जगह कौन पुट करी ना आईसी प्लस आई बी पुट करी देन मत बीटा टर्म पाइबार अच्छे तो बीटा टर्म कौन हो आईसी बाय आई बी तो मुझे कौन करी ना बोथ्रे आम कौन करवा ऊपर आउ तले आई बी को कौन करिबा ना डिवाइड करिबा तो आईसी बाई आई बी प्लस आई बी तो ये कौन पारा आईसी बाई आई बी केते ना बीटा देन आईसी बाई आई बी बीटा प्लस वन तो आम कौन जानले ना अल्फा इज इक्वल टू गामा प्लस वन बाय गामा हुई इज इक्वाल टू बीटा बै बीटा प्लस वन सो दैट्स ऑल फॉर टुडे सेशन आई होप यू हैव अंडरस्टूड एंटायर सब्जेक्ट चैप्टर थैंक यू सो मच।